यहाँ ये भिखारी को ये कल्लू भीख दे देता है। अब ये दूसरा कल्लू भी भीख दे देता है और ये तीसरा कल्लू भी भीख दे देता है। वही ये लंबू भी होता है जो बहुत कंजूस होता है, लेकिन यहाँ तो पूरा गांव उसे भीख दे रहा था और ये बंटा तो अपने जूते में से पैसे निकाल कर देता है। अब लंबू की तरफ भी वो भिखारी धीरे धीरे बढ़ रहा था और यहाँ आकर इनसे भी भीख मांगता है। तो लंबू अपनी वाइफ से पैसे छीन लेता है, लेकिन लंबू की वाइफ लंबू से कुछ चिल्लर दिलवाती है, जिससे वो भिखारी सबके पैसे लौटाकर लंबू के साथ जो करता है उसे जानने से पहले अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देखा तो प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कमेंट में अपना प्यारा सा नाम भी जरूर लिख दीजिएगा। तो वो भिखारी सबके पैसे लौटाकर लंबू की वाइफ को पटा कर ले जाता है।